दैट्स अ गुड गेम। मैक्स का सिर्फ एक बंदा नॉकडाउन हुआ है, पूरा इमॉर्टल का स्क्वाड निकाल दिया उन लोगों ने। ओह 12 टीम्स। सोल मॉर्टल यहाँ पे डीपी 28 टीपी वाला, वन टैप्स। ये टीपी वाला है क्या? यहाँ पे जो चैंट चल रही है मॉर्टल की, देयर यू कैन सी। क्या ये स्प्रे कर रहे हैं? और लेट्स सी मॉर्टल कितने टीम्स को उठाता है यहाँ पर। भाई वहाँ पे वो लोग किल्स निकाल रहे हैं एक्चुअली। यहाँ पे जो टीम दिख रहे हैं यहाँ पे नो वन एक्सपेक्टेड, वो टीम द ड्रीमर्स यहाँ पे एलिमिनेट हो चुकी है। आपको राइट साइड में दिख रहा है कौन सी टीम एलिमिनेट हो चुकी है। देयर इज अ लॉट ऑफ टीम्स आउट ऑफ द गेम ऑलरेडी इन हियर। और टीम्स के सिंगल फिगर में आ चुका है एक्चुअली। और पानी में देखो ब्रो कितनी फाइट हो रही है नीचे। ये सर्कल बहुत गंदा है, ये सर्कल एकदम कॉर्नर पे और बहुत ही गंदा वाला सर्कल है ये। ऊपर जो टीम नीचे रहेगी उनके पास ऊपर आने की जगह नहीं रहेगी एट द एंड ऑफ द, तो इट इज लाइक। ओए पहला बंदा स्किन के साथ, ओ ब्रो कपड़े के साथ पहला बंदा। और मॉर्टल विद डीपी गाड़ी होगा तो क्या ये स्प्रे मॉर्टल स्प्रे कैन ही स्प्रे रैंडम। नहीं वो गाड़ी टायर फोड़ रहा है। मॉर्टल स्प्रे कर। ओह ही हैज इट। एक दो शॉट उसने लिए मॉर्टल ने यहाँ पे, बट अनफॉर्चुनेटली ही गुड शॉट्स। यहाँ पे हमको पता चल रहा है कि यहाँ पे एनवायरनमेंट क्या बिल्डअप हो रहा है। एक बुलेट यहाँ पे किसी को डैमेज कर रही है, तो यहाँ पे बंदे यहाँ पे जो आए हुए पूरा क्राउड, दे आर लाइक शाउटिंग एंड हूटिंग अराउंड इन द स्टेडियम। और गॉड्स इट्स केके एंड मनु एक ही रॉक के पीछे वो लोग प्रोन्ड आउट है। एंड सोल मॉर्टल के सामने वाले बार हाउस वहाँ पे एनएसडी रेबेल एंड वो लोग है। मैक्स का जो स्क्वाड बार हाउस में चारों बंदे थे। बहुत छोटा सर्कल इस मैच को यहाँ पर खत्म करने के लिए, पर प्रत्युष ने किसी को देखा। ओह दैट स्प्रे नॉकआउट करते उसने एक बंदे को। एक्चुअली वो किसी और ने, मैक्स कृतिकिया ने नॉकडाउन करा पीछे से स्टेप बैक। किसी और ने किया। इज बैक फ्रॉम 7, इज आउट ऑफ द गेम। को राइट साइड देखने मिल रहा है, हमारे सामने बैठे बेचारे उदास हो गए बेचारे। क्या करें। बट एक्चुअली दे हैव गॉट गुड पॉइंट्स बिकॉज़ 10 के ऊपर जो भी है अच्छे पॉइंट्स यार। इट्स ऑल अबाउट द पॉइंट्स, इट्स ऑल अबाउट द पॉइंट्स, इट्स नॉट अबाउट हाउ मेनी किल्स यू गेट, इट्स अबाउट गेटिंग द पॉइंट्स। आपको छुपना नहीं, आपको पॉइंट्स लेना, आपको रश करना, आपको खेलना, आपको पॉइंट्स के लिए खेलना है। यू नीड द पॉइंट्स टू विन द टूर्नामेंट। बस सोल का पूरा स्क्वाड यहाँ पे ओपन में घूम रहा है, उनके चारों बंदे यहाँ पे अलाइव हैं। देयर इज यहाँ पे बीसी प्रत्युष, भाई फर्क ही नहीं पड़ता उनको, फर्क ही नहीं पड़ता, हम घूम के मारेंगे। बहुत दूर से यहाँ पे 3x स्प्रे हो रहे हैं M416 का। आरआईपी रैपिड ने वहाँ पे एनएसडी के बंदे को रन ओवर। और ये क्या हुआ भाई गाड़ी फोड़ डाली उसने एक बंदे को मारते हैं गाड़ी फोड़ के शायद से। दिस इज व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। M416 3x में इतनी दूर काम करता है, ऊपर से लेट के। देयर इज ऑलमोस्ट नो रिकॉल व्हेन यू आर प्रोन। हां और भाई कितने मारेगा तू, कितने मारेगा। मन्नू भी लाइक M416 प्लस 3x। भाई मैं तो चलाएगा भाई तू कितने मारेगा। वो एक ही स्प्रे में दो बंदा। आई एम फीलिंग बैड फ्रॉम फॉर लाइक TBS द बी स्क्वाड का बंदा एक नीचे अटका हुआ, वो आखिरी जो नीचे नहीं बना तो बंदा लाइक घुटन खा के मर जाएगा वो, तो उनका डैमेज लेके बहुत ज्यादा। सोल के चारों बंदे यहाँ पे प्रोन डाउन है। 7 टीम जिंदा है। इट्स RIP, इट्स द बीस्ट के बहुत ही ज्यादा छोटा स्क्वाड है। इसी मॉर्टल, बट मॉर्टल फिलहाल 7 बंदे खेल रहा है। इट्स द रिक्वायरमेंट इन अ गेम लाइक दिस। 4 और 80 पॉइंट इन लोगों ने 3 किल से निकाल दिया एक्चुअली। सोल ओवेज ने यहाँ पे एक और बंदा नॉकडाउन करे, 2 बंदे नॉकडाउन है इनके। एक बंदे को रेव मिल गया मैक्स सतन को, मैक्स का एक बंदा नॉकड आउट फिलहाल पड़ा है। 4 बंदे खड़े 5 किल के साथ विद मैक्स। पूरा टीम 2-4 यहाँ पे। और मॉली यहाँ पे कितना परफेक्ट मॉली था ये, परफेक्ट मॉली, बट उससे बच के निकल गए उन लोग तुरंत। दैट्स अ गुड प्ले। 2 किल्स है गॉड्स के पास। बंदों की एक चीज अच्छी देखिए, अब दूर से कर रहे हैं वो लोग स्प्रे, बट किल्स निकाल रहे हैं। और एक्चुअली मॉर्टल नोज कहां पर लोग हैं। मॉर्टल स्प्रे करने की कोशिश वहां पर, मॉर्टल प्रोन है। आई थिंक मॉर्टल को ढूंढना बहुत मुश्किल होगा सामने वालों को। ओवेज और रौनक उनका देखो लेफ्ट फ्लैंक जो आ रहे हैं उन स्मोक्स में, वहां पे मैक्स का पूरा स्क्वाड वहां पे लोग सेटअप कर रहे हैं मारने के लिए, एंड देन द असॉल्ट विल बिगिन। हां, और रौनक वहां पे एक्चुअली लेफ्ट फ्लैंक से पूरे स्क्वाड निकाल रहे हैं। मैक्स के 2 बंदे उसने ऑलरेडी नॉकडाउन कर दिए। देखिए ओमेगा और सतन को अभी रेव मिला और किंग को पड़ रही है गोली। बीसी प्रत्युष 7 टीम जिंदा है, 18 गाइस। मॉर्टल के पास M249 है बॉयज, एंड DP28 विद हिज ट्रेडमार्क। दोनों LMGs मॉर्टल के पास। मैं तो बोलता हूँ मॉर्टल से दूर रहो, उसके पास जाओ ही मत। उसके पास स्प्रे में नहीं बच सकते उससे तुम। यू कैन नॉट चैलेंज हिम विद स्प्रे एक्चुअली। और RIP स्क्वाड यहाँ पे, RIP रैपिड यहाँ पे पूरा एक तो लाइक अपने आसपास एक तो उसने कार बर्स्ट कर दिया, प्लस वो स्मोक बॉल जो अभी यहाँ पे बन के हुए दिख रहे हैं वो ज्यादा ही लाइक फायदा करेंगे उन प्लेयर्स को, बिकॉज अगर एक्सपोज हुए स्नेक हुए कोई दिक्कत नहीं, बंदा क्राउच होगा एंड that person can shoot you. मॉर्टल है यहाँ पे एक बंदा मॉर्टल गेट्स दैट्स अ नॉकआउट। एक नॉक करा है मॉर्टल ने। ओवेज यहाँ पे नॉकडाउन उसकी टीम का बंदा। भाई ये गेम बहुत क्लोज होने वाला है, बिकॉज़ जो गॉड्स की टीम है वो ऑपोजिट साइड है। एनएसडी इज नॉकड आउट। सोल की टीम है ऑपोजिट साइड है।
बहुत ही क्लोज गेम होने पूरा वाला खत्म है भी करा। यहाँ पे गॉड्स बनू अभी भी M416 अपना 3x स्प्रे पूरा की पूरा मैप में इतना ज्यादा ओवररेटेड देखा नहीं मैंने। अंडररेटेड सॉरी। Oh, Mortal with that good nade through the smoke. Spray Spread करना into शुरू corner, spray with M249. Come on, let's go. Beautiful. पूरा Lost करा पूरा उसने. It's KK go and there you can see that chance coming OS from those crowd. actually goes down. OS अब खत्म हो चुका है. OS and Viper is out of the game. रौनक और Mortal the only two alive from Soul. 6 बंदे 4 बचे। टीम्स जिंदा है यहाँ पर. 3 टीम्स है Soul. कौन सी TBS टीम के से 2 ये? बंदे नीचे Arrow. तो मेरी ख्याल से ये 2 बंदों को हम गिन नहीं सकते अगर इनके पास जोन नहीं है बिकॉज यहाँ तो ऊपर चढ़ने का कोई चांस नहीं रास्ता है. ही नहीं है। ट्राई कर रहे हैं बेचारे, बहुत ट्राई कर रहे हैं, बट इट्स अ वेरी डिफिकल्ट थिंग टू डू एट द मोमेंट. यहाँ पे अगर पार्कोर होता पबजी में देन इट इज पॉसिबल बट वो चीज है नहीं। यहाँ पे नहीं है. यहाँ पे तुम पहाड़ नहीं. एक्चुअली इट्स पॉसिबल. पहाड़ पे चढ़ने की जगह है. एक बार नोट करी नॉनी तूने गॉड्स बनू ने 3 बंदे मारे प्लस कितने बंदे नॉकडाउन करे थे प्लस कितनी किल्स इसकी चोरी हुई होगी। But have you seen one thing? मनु के पास ना हेलमेट एंड आर्मर है. He's lost both of it. He's very low. उसको गोली बस गोली Mortal पड़ेगी. के पास एक Mortal cover gets है a यहाँ पे। beautiful net. Oh, जगह पे पड़ी. There you can see that freaking net from Soul Mortal. भाई क्या That single net from Mortal killed both of those remaining God squad and now he will revive him. And first match जहाँ पे मेरी ख्याल से Mortal का squad ही जीतेगा because उनके पास कोई जगह नहीं है ऊपर आने के लिए TBS के squad को. Beautiful net, भाई beautiful net. और अगर वो नेट वहाँ पे ना करा होता तो वो बंदे दोनों पुश कर रहे थे Mortal के पास. Two squads That in that. beautiful Two net. squads in That this was game. good. The first match of India on, Series brother. 2019 Finale. Grand Finale. It's Soul. Come That on, is the buddy. B squad. B squad. Oh, actually B squad Molly करी. That's the only. अब यहाँ पे एक्चुअली होना क्या चाहिए दोनों बंदों को बोलो कि थोड़ा दूर दूर जाओ ताकि एक बंदा नॉक भी होता है तो पूरा फिनिश ना हो जैसे हमारे गॉड्स रेन के बंदे हुए. TVS के बंदे चढ़ने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं. बट एक्चुअली वो लोग अब रुके उनको पता है इससे नीचे गए तो हम लोग का जोन काट देगा पूरा जोन काट देगा हमारा. और जोन कहाँ बना है? रौनक तो यहाँ पे वेट कर रहा है देर को नहीं और रौनक ने देख लिया. डैमेज हुआ यहाँ पे. लगता है मॉडल जाके उन्हें खत्म कर देगा. Let's see where is Mortal? एक Where is हमारे Mortal? साइड यहाँ पे दिख रहा है उसको TBS राउडी वहाँ पे. ओ boy, अब यहाँ पे रौनक को रेम हील करना चाहिए आराम पीक से. नहीं करना चाहिए उसको. they have to take special care before peaking क्योंकि ये पीकिंग उन लोगों के लिए बहुत ही भारी हो सकता है. There you can see Ronak got that knocked down with that AK हमारे side and एक ही बंदा बचा है यहाँ पे. नॉकडाउन. 2v1 situation coming from here and Soul Mortal